अब ये देखिए क्वेश्चन मैंने बहुत स्पेशल निकाला और ये जान के आपके टेस्ट में हमने डाला। जब भी आपके सामने यहां पर ऐसा आ जाता है कि x प्लस ए, एक्स प्लस बी, एक्स प्लस सी और इसमें x का कोफिशिएंट मेरे भाई पता करने को कहे, तो याद रखिएगा इसका आंसर जो होता है x का कोफिशिएंट अगर निकालना है तो इसका आंसर हो जाएगा ए बी जमा बी सी जमा ए सी। काफी सारे लोग उलझ जुल मतलब बकवास तरीके से बनाते हैं, आपको ये काम नहीं करना, आपको स्मार्ट अप्रोच अपनाना है, बात खत्म। 9 इंटू माइनस का 6 माइनस का 54 हो जाएगा, माइनस का यहाँ 30 हो जाएगा और अगर हम देखेंगे तो मेरे भाई यहाँ पर 9 पचे 45 हो जाएगा। इन सब को अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपको माइनस का 39 मिलेगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट आंसर है।